हेलो दोस्तों, नमस्कार जी। मैं डॉक्टर जमशैद, जिला संगरूर, बीपीओ फतेहगढ़ पंजगराइयां, शाह नर्सिंग होम एंड आयुर्वैदिक क्लिनिक, जिथे कि ਅਸੀਂ हर तरह की बीमारियों का इलाज करते आ रहे हाँ। सो अज ਅਸੀਂ गल करते हाँ ਰੈਸਪੀਰੇਟਰੀ ट्रैक सिस्टम बारे, जिस दे विच क्रॉनिक कफ, अस्थमा, इन्फैक्शन जानी कि पुरानी तो पुराना दमा ते पुरानी तो पुरानी हर किस्म की खांसी, जिस तो छुटकारा पाने के लिए शाह फरमान ने देसी जड़ी बूटियां तो तैयार रेसिपी कफ पाउडर का निर्माण किया है। इस दे सेवन करने दे नाल पुरानी तो पुरानी हर किस्म की खांसी ते दमे तो छुटकारा पाया जा सकता है। ਵਧੇਰੇ जानकारी ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ संपर्क भी कर सकते हो। साडे मोबाइल नंबर ने 94 648 36 292 94 657 36 628। इस वीडियो ਨੂੰ लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देवो तां जो अगे किसी का भला हो सके। थैंक यू, टेक केयर।